t-1 minute. While the weather at Sriharikota is benign, -55 seconds. The sea state also is expected to remain amenable for the recovery operations that are going to take place soon after the touchdown of the crew module in the Bay of Bengal. -40 seconds. -35 seconds. -30 seconds. VSPP opened. Kill time programs activated. -25 seconds. -20 seconds. -15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. TVD1 का सफलतापूर्ण प्रज्वलन प्रथम प्रमोचन मंच से. Here we have a textbook lift off of TVD1, a major milestone towards ISRO's Gaganyaan mission. Due to tracking. +15 seconds. Test vehicle performance normal. We have a confirmation from Range Operations Director that the test vehicle is performing normally. +25 seconds. वैज्ञानिकों ने चैन की सांस ली. प्रज्वलन के साथ. +30 seconds. खुशी की लहर यहाँ. Pillbox conditions will be achieved during the flight regime. जी हाँ, रोहन के बाद जारी है. Performance normal. TVD1 का प्रणोद सामान्य. +1 minute. Engine thrust cut off. CA separated. HEM motors are ignited, grid vents deployed. TVD1 को पृथक कर दिया गया है और CES, CM साथ में कोस्टिंग फेज में है. ग्रिड फेंस डिप्लॉय कर दिए गए हैं. क्विक सक्सेशन ऑफ इवेंट्स हियर. ऑल द इवेंट्स हैव बीन टेकिंग प्लेस एज पर द प्रिडिक्शन. द ग्रिड फेंस हैव बीन डिप्लॉयड. द टेस्ट व्हीकल हैज बीन जेटिसन्ड. इस क्रम में अगली घटना CJM मोटर के फायरिंग के साथ क्रू मॉड्यूल को क्रू एस्केप सिस्टम से सेपरेट कर दिया गया है. नाउ द क्रू एस्केप सिस्टम हैज बीन जेटिसन्ड. द एपेक्स कवर हैज बीन जेटिसन्ड एंड नाउ द ऑर्बिटल मॉड्यूल इज रीओरिएंटिंग इटसेल्फ अंडर एरोडायनामिक लोडिंग. जी हां, इसके साथ ही डिसेंट फेज शुरू हो चुका है क्रू मॉड्यूल का. ड्रॉग शूट +2 minutes. आर डिसेलरेटिंग द क्रू मॉड्यूल. Around 200 seconds of this regime will adequately bring down the velocity of the crew module. Thereafter, the pilot chutes will deploy the main parachutes. Drogue chute deploy kiye ja chuke hain. Yeh kareeb 16 kilometer ki uchai par deploy kar diye gaye the. Aur kareeb 200 seconds mein crew module ki gati ko 152 meter per second se. Crew module in descent phase with drogue parachute. 62.8 meter per second tak. लाएंगे. On your TV screens, the visuals, the real-time visuals of the drogue parachutes in a deployed condition being captured from the crew module. Current altitude 10 kilometers. +3 minutes. इस क्रम में अगली घटना जब ऊंचाई 2.4 किलोमीटर की रह जाएगी तब ड्रोग पैराशूट को क्रू मॉड्यूल से अलग कर दिया जाएगा तथा पायलट और मेन पैराशूट डिप्लॉय किए जाएंगे. क्रू मॉड्यूल की गति पूर्व निर्धारित तरीके से कम की जा रही है. यह ड्रोग पैराशूट के कर्षण के कारण होता है. The intent of drogue parachutes is to reduce the velocity of crew module from 145 meters per second to 51 meters per second. Current velocity 61 meters per second. The
क्रू मॉड्यूल धीरे धीरे नीचे आता हुआ ड्रोग पैराशूट प्लस 4 मिनट उसकी गति कम की जा रही है। 57 मीटर प्रति सेकंड है अभी वर्तमान गति है उसकी। नेक्स्ट फ्लाइट इवेंट विल बी ट्रिगर्ड बाय सेंसिंग द ऑल्टीट्यूड ऑफ 2.5 किलोमीटर्स विच इज द डिप्लॉयमेंट ऑफ पायलट चूट्स एंड देन द मेन पैराशूट्स। We are at an altitude of 4.7 kilometers. अब तक पूरी गतिविधियां पूर्ण निर्धारित तरीके से जारी हैं। ऊंचाई धीरे धीरे कम होते हुए गति लगभग 50 मीटर प्रति सेकंड। यहां स्क्रीन पर देख सकते हैं दो ड्रोग पैराशूट्स लगभग 5.6 मीटर व्यास प्लस 5 मिनट्स हैं। विजुअल्स ऑफ ड्रोग शूट्स रिलीज मेन चोक डिप्लॉय एंड देयर इज अ कंफर्मेशन दैट ड्रोग शूट्स हैव बीन रिलीज्ड एंड पायलट शूट्स हैव एनेबल्ड द मेन पैराशूट्स टू डिप्लॉय। These main parachutes, which are 3 in number, are very, very large in size, 25 meters each. खूबसूरत नजारा, ये तीन main parachutes deploy हो चुके हैं और यह वह अंतिम चरण है जब Crew module की गति को 8.5 meter प्रति सेकंड से कम ले आया जाएगा और Crew module touch down करेगा। To bring down the velocity of impingement in the sea to around 8.5. Crew module in descent phase with main chute. Plus 6 minutes. Relative velocity now 12 meters per second. We are at an altitude of 1.6 kilometers. परीक्षण पूर्व निर्धारित तरीके से जारी है। गति धीरे धीरे कम होते हुए अब 15 मीटर प्रति सेकंड रह गई है और ऊंचाई 1.5 किलोमीटर। इंडियन नेवी टीम इज रेडिली डिप्लॉयड इन द सी अराउंड श्रीहरिकोटा कोस्ट फॉर क्विकेस्ट पॉसिबल रीचिंग टू द क्रू मॉड्यूल एंड देन रिकवरिंग इट। अंत में टचडाउन के पश्चात मेन पैराशूट को भी क्रू मॉड्यूल से अलग कर दिया जाएगा तथा क्रू मॉड्यूल अपने आसपास रंग बिखेर देगा जिससे इसे लोकेट करने में आसानी होगी। वहां सुरक्षित दूरी पर तैनात प्लस 7 मिनट भारतीय नौसेना के पोत इसके पास जाकर उसे रिकवर करेंगे। द क्रू मॉड्यूल इज प्रोवाइडेड विद फ्लोटेशन सिस्टम्स and it will be remaining afloat until the recovery crew reaches it. To aid in recovery, sea markers and location transmitters are provided to be identified at the quickest possible time. ये सब एस्ट्रोनॉट्स को सुरक्षित पृथ्वी पर वापस लाने की प्रक्रिया है। Crew module in descent phase with main chute. यह डिसेंट फेज जारी है। मेन पैराशूट के साथ क्रू मॉड्यूल धीरे धीरे नीचे आ रहा है। अब ऊंचाई 0.8 किलोमीटर्स रह गई है। प्लस 8 मिनट्स टचडाउन की स्थितियां प्राप्त की जा चुकी हैं। As we told you, 8.5 meters per second is the benign touchdown velocity. We are now observing around 9 meters per second velocity, while the altitude is around 600 meters. सभी गतिविधियां पूर्ण निर्धारित तरीके से पूर्ण हो रही हैं। इससे पता लगता है कि वैज्ञानिकों की गणना कितनी सटीक है, विश्वसनीय है।
और उसका ही प्रदर्शन आज यहाँ किया जा रहा है। प्लस 9 मिनट्स 300 मीटर्स ऑल्टीट्यूड। ऊंचाई धीरे धीरे कम होते हुए 200 मीटर की ऊंचाई रह गई है। गति 5 मीटर प्रति सेकंड। When the crew module touches down, eventually the main parachutes also will be released away from the crew module. Impact is sensed. Now the confirmation is available for a successful splashdown of the crew module. TNS की घोषणा कर दी गई है, crew module को सुरक्षित touchdown करा दिया गया है बंगाल की खाड़ी पर। आप विजुअल देख सकते हैं, खुशी की लहर वैज्ञानिकों में। जुबिलेंट एम्बियंस इन द मिशन कंट्रोल सेंटर हियर एट सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा। ऑन योर टीवी स्क्रीन्स द विजुअल्स लाइव फ्रॉम द बे ऑफ बंगाल। मिशन डायरेक्टर, दिस इज मिशन डायरेक्टर। द टीवी D1 मिशन हैज फुल्ली अकम्प्लिश्ड इट्स ऑब्जेक्टिव्स। द क्रू मॉड्यूल हैज सेफली लैंडेड द टारगेट पॉइंट। मिशन उद्देश्य प्राप्त कर लिया गया है। अब आपको संबोधित करेंगे इसरो अध्यक्ष।